Children, welcome to your science class. This is your chapter 2, Components of Food. In the previous chapter, we have studied about different food items that we get either from the plants or from the animals and about different ingredients of the food that we eat. We eat so many kinds of food every day. But children, why do we need food? We need food because food gives us energy. It keeps us healthy or keeps us disease-free. And it helps us to repair our body parts or to repair damaged cells and build new cells. That's why we need food. But the question is here, what is present in the food that we get all these benefits? Well, children, the food is full of nutrients. It means whatever we are eating, it has certain amount of nutrients. And these nutrients are called as components. So, components means the components are what? The components are chemically substances. These are chemical substances which are called as nutrients, and these nutrients, when absorbed through our food, they give us energy undergoing a certain process, and then after going certain process, they are absorbed in the body, in our different body, in our different cells. So in this way, these nutrients help us, or these components help us to give energy or to build our body and keep us disease free. So we will know about these different components in the food in this chapter. Let us know what are these different components in the food. But before that, let's see this table. What is given in this table here? This table 2.1, it tells us some common meals of different regions. That means in different regions, people eat different items, food items, like they eat in Punjab, makkai, that is called as corn roti. Andhra Pradesh, they eat usually rice, and dal or meat, they eat rajma, kidney beans in Punjab, but whereas in Andhra Pradesh, they eat a different item, that is tuvar dal and many other things, and different kinds of vegetables are also eaten in different states. So we can say here different states have different food items to eat, and through that they consume different food component. So let us know what are these different food components or what is present in the our food. First of all, we'll know about these different food items are carbohydrates. You are much aware about this carbohydrate as you have studied in the earlier classes. So what is this carbohydrate? Carbohydrate is usually a nutrient that is present in the food to give us energy. It means we can say that our body gets energy through the carbohydrate. These carbohydrates are the substances that contains carbon, hydrogen and oxygen. When they are chemically combined, they make carbohydrates. And jab hum carbohydrates lete hain, to hamari body ko instant energy milti hai. So what or how can we identify that carbohydrate is present in our food item? But before that, let us know what type of carbohydrate do we eat. Usually, we eat two different carbohydrates. These carbohydrates are sugar and starch. Sugar are sweet in taste, whereas starch is a little bit, it doesn't have any sweet or sour taste. And we consume starch as a major carbohydrate in our food item.
Let us see how we can test the carbohydrate in the like starch is present in the food. For this purpose, what we need to do? We need a dilute solution of tincture iodine. What is this tincture iodine? Usually this tincture iodine is given by the doctors as a disinfectant. Means it kills microorganisms or it prevents us from infection. So we can test the presence of starch in our food with the help of this dilute solution of iodine. How to prepare this? We can add few drops of tincture iodine in water. So when we mix tincture iodine with water, it becomes a dilute solution of iodine. So what we have to do to test the presence of starch? We can take cooked rice, and if we take cooked rice and on that we can drop few drops of this iodine solution on it. If it turns blue black, then it means the carbohydrate, that is starch, is present in that food. And if it does not change into a blue black color, it means the carbohydrate which is known as starch, it is not present in that food item. So in this way we can test the presence of starch in our food item. Let us know other component of food, that is protein. For the test of protein, we can take a small quantity of copper sulfate solution as given in your chapter. Copper sulfate solution, it is also prepared like mixing copper sulfate, copper sulfate, like 2 gram of copper sulfate in 100 ml water. It means copper sulfate ko agar hum pani mein milate hain, to it becomes the copper sulfate solution. And 10 gram of caustic soda. Caustic soda is also a chemical substance which is used for cleaning, and it is also used in making soaps. So caustic soda ko bhi hum ek solution banayenge 100 ml water ke saath mein, and copper sulfate ko ka bhi hum solution banayenge 100 ml water ke saath mein. To isko test karne ke liye hum kya karenge? Sabse pehle hum protein ke test karne ke liye jo hamare food item hai, like pulses. Pulses mein kyunki protein achhi amount mein hota hai, to we can take dal or any other protein source and drop few drops of copper sulfate solution first on that with the help of a dropper, as you can see here in this picture. But the dal that we are taking, it should be boiled. It should be you can take it boiled and mash it. Mash karke usko ek glass tube mein hum nikale, aur uske upar few drops of copper sulfate solution dalne ke baad mein caustic soda solution hum thoda sa few drops uske dale. So what we see that the color is changed within a few minutes, and it shows that the color is changed into violet color. So it means that proteins are present in that food item. So we can say that if we want to test the presence of starch in a food item, we will do the iodine test. And if we want to see the presence of proteins, we'll take copper sulfate solution with the caustic soda solution. And with the changing of color food item, we can see that the presence of starch and proteins in that food item. So in this table 2.2, we can see here that nutrients that are present in some food items like raw potato, milk, groundnut, uncooked, powdered rice, dry coconut, uncooked dal, which is also powdered as cooked dal, a slice of any vegetable or slice of any fruit or boiled egg. So for these food items, we can see the presence of starch or protein. So how to do this test? If
starch is present, we'll do the iodine test. And if proteins is present, to test the protein, we will do copper sulfate and caustic soda solution test. And if any one of this is present in that food item, you will write here yes. And if it is not present, you will write no here. So this is how the table is here. Test for fats. How to test the fat in your food item? किस तरह से हम food item में ये test करें कि हमारे food जो हम खा रहे हैं उसमें fat present है या नहीं है? So it is very easy because जो food के food में जो fat present होता है इसके जो sources हैं mainly आप जानते हैं कि जैसे जितने भी oil या butter या जो seeds हैं लाइक मस्टर्ड सीड, सनफ्लावर सीड और कोकोनट सीड, दे आर फैट, दे कंटेन्स फैट. सो इनको टेस्ट करने के लिए हम क्या करें? इनको टेस्ट करने के लिए हम सपोज हम मस्टर्ड सीड लें या हम ग्राउंडनट सीड लें, उनको एक वाइट पेपर पर हम रखें और उसको फोल्ड करके थिक पेपर पर उसको ग्राइंड करें. जब ग्राइंड हम करते हैं तो हम देखेंगे कि ग्राइंड करने पर उस पेपर पर कुछ पैचेस आ जाते हैं ऑयल के. सो इट मीन्स द ऑयल इज प्रेजेंट इन दैट फूड आइटम एंड इट शोज दैट फैट इज प्रेजेंट इन दैट. सो दिस इज हाउ वी कैन टेस्ट फॉर कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और फैट्स इन डिफरेंट फूड आइटम्स. नाउ यू नो व्हाट आर डिफरेंट फूड आइटम्स इन आवर फूड और डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स. Well, these are carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals, dietary fibers or roughage, and most important, water, which cannot be ignored. Vitamins and minerals, these are present in mostly all vegetables and fruits. So let us know what do various nutrients do for the body. चलिए अब हम देखते हैं कि डिफरेंट ये जो हमारे फूड में प्रेजेंट हैं कंपोनेंट्स, ये सब क्या करते हैं. कार्बोहाइड्रेट्स मेनली प्रोवाइड एनर्जी इन आवर बॉडी. फैट्स आल्सो गिव अस एनर्जी. फैट्स गिव मच मोर एनर्जी एज कंपेयर टू द सेम अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स. दैट मीन्स जो हम फूड खाते हैं उसमें कार्बोहाइड्रेट हम लेते हैं या फैट्स और प्रोटीन्स, इन सब में जो हमें इंस्टेंट एनर्जी देने का काम करता है दैट इज़ द कार्बोहाइड्रेट. जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स है जो सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट होगा दैट इज़ इन द फॉर्म ऑफ शुगर. सबसे ज़्यादा एनर्जी जो हमें देते हैं वो है फैट्स. दो अगर हम एक ही तरह की एक ही अमाउंट को लेते हैं, इक्वल अमाउंट कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स एंड प्रोटीन्स खाते हैं, तो फिर भी फैट्स में सबसे ज़्यादा एनर्जी हमें देते हैं. लेकिन सबसे जल्दी जो हमें एनर्जी प्रोवाइड होती है दैट इज़ फ्रॉम द कार्बोहाइड्रेट. सो वी शुड प्रिफर कार्बोहाइड्रेट मच फॉर द एनर्जी सोर्स. दैट्स व्हाई द कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स आर कॉल्ड एज एनर्जी गिविंग फूड्स. प्रोटीन्स आर नीडेड फॉर द ग्रोथ एंड रिपेयर ऑफ आवर बॉडी. अब जैसे कि हम पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं, प्रीवियस क्लास में, कि हमें प्रोटीन्स क्यों चाहिए. प्रोटीन्स हमारे बॉडी के लिए, हमारी बॉडी की ग्रोथ के लिए और जितने भी हमारी बॉडी में सेल्स बनती हैं या कोई पुरानी सेल्स हमारी डैमेज हो जाती हैं, हमारे ब्रेन के लिए, हमारी मेंटल हेल्थ के लिए, हमारे हेयर के लिए, स्किन के लिए, फॉर ऑल दिस पर्पस वी नीड प्रोटीन्स. सो दैट्स व्हाई प्रोटीन्स आर कॉल्ड एज बॉडी बिल्डिंग फूड. दीज आर सम ऑफ द सोर्सेज ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स. As you can see here in the picture, sources of your fat, that is all different kinds of oil, oil from sunflower, coconut, soybean, mustard, nuts, all these are the sources of oil. And these are all plant products, or we can say we get from plants. But some of the animal sources also we eat as fat, like from fish, ghee, milk, egg, butter, meat, all these are the animal sources from which we get fat
In the same way, we can see here the carbohydrates that we eat, all different types of grains that we eat. जितने भी अनाज होते हैं like wheat, rice, बाजरा, मक्का, ये सभी क्या हैं? ये सभी कार्बोहाइड्रेट्स के सोर्सेज हैं. इसके अलावा वेजिटेबल्स में भी कुछ होता है. पोटैटो इज़ वेरी गुड सोर्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट लाइक स्टार्च. शुगर केन, पपाया, मैंगो, मेज, ये सब क्या है? ये सब कार्बोहाइड्रेट्स के ही सोर्सेज हैं. इन द सेम वे वी कैन सी हियर द सोर्सेज ऑफ प्रोटीन्स. जैसे हम फैट्स के लिए एनिमल एंड प्लांट्स पर डिपेंड है, वैसे ही हम प्रोटीन्स के लिए भी एनिमल्स एंड प्लांट्स से ले सकते हैं. फॉर एग्जांपल, डिफरेंट काइंड्स ऑफ पल्सेस, जितनी भी दालें हैं, मूंग दाल, अरहर दाल और उड़द दाल, ऑल दीज आर द सोर्सेज ऑफ प्रोटीन्स. इसके अलावा मूंगफली, पीस, बीन्स, सोयाबीन, ये सब क्या है? ये सब प्रोटीन्स के सोर्सेज हैं जो हमें प्लांट से मिलते हैं. लेकिन एनिमल से भी हमें मिलते हैं प्रोटीन्स लाइक फिश, मीट, मिल्क, एग, पनीर. ऑल दीज आर द सोर्सेज ऑफ गुड प्रोटीन्स. सो वी कैन से दैट वी कैन गेट प्रोटीन्स इधर फ्रॉम प्लांट्स एंड फ्रॉम और फ्रॉम एनिमल्स. विटामिन्स, वाई डू वी नीड विटामिन्स एंड मिनरल्स? विटामिन्स एंड मिनरल्स हम ये कह सकते हैं कि ये हमें एनर्जी प्रोवाइड नहीं करते हैं और ना ही ये हमारी बॉडी बिल्डिंग में ऐसा कोई खास रोल प्ले करते हैं, बट दे आर वेरी इम्पॉर्टेंट फॉर अस बिकॉज दे प्रोटेक्ट अस फ्रॉम वेरियस डिसऑर्डर्स और डिजीजेस. तो हमारी बॉडी को बीमारी से बचाने का काम या हमारी बॉडी की प्रॉपर फंक्शनिंग में इनका बहुत इम्पॉर्टेंट रोल होता है. विटामिन्स आर यूजुअली of divided into two groups, fat soluble and water soluble. So vitamins are different kinds like vitamin A, C, D, E and K. इसके अलावा विटामिन होता है B, जो एक अपने आप में काफ़ी बड़ा ग्रुप है. तो that's why it is called as vitamin B complex. हमारी बॉडी को different types के vitamins की ज़रूरत होती है, लेकिन ये हमारे लिए मेजर न्यूट्रिएंट्स या मेजर क्वांटिटीज़ में नहीं चाहिए. वी नीड देम इन स्मॉल क्वांटिटीज़ और स्मॉल क्वांटिटी ही हमारी बॉडी के लिए सफिशिएंट होती है. ये डिफरेंट विटामिन्स क्या करते हैं हमारे लिए और इनके क्या सोर्सेस हैं? जैसे विटामिन ए के ये आप देख सकते हैं पिक्चर में. यहाँ पर डिफरेंट सोर्सेस आप देख सकते हैं विटामिन ए किस किस में प्रेजेंट है. विटामिन ए पपाया, कैरेट, मैंगो, मिल्क, फिश, वीट, राइस, लिवर, ये सब क्या है? विटामिन बी के सोर्स. सोर्सेज ऑफ विटामिन ए के क्या है यहाँ पर हम देख सकते हैं, मिल्क, मीट, पपाया, मैंगो, कैरेट या अदर फ्रूट्स हम कह सकते हैं, एप्पल, ये सब क्या है? सोर्सेज विटामिन ए के हैं. ऐसे ही विटामिन बी के सोर्सेज आप यहाँ देख सकते हैं, ग्रेन्स लाइक वीट, राइस एंड लिवर. लिवर आप जानते हैं कि ह्यूमन बॉडी का, एनिमल बॉडी का एक पार्ट होता है. इन द सेम वे विटामिन सी के डिफरेंट सोर्सेस, जितने भी खट्टे फ्रूट्स होते हैं दे आर द गुड सोर्स ऑफ विटामिन सी. आमला इज द बेस्ट सोर्स फॉर विटामिन सी एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए क्योंकि ये हमारी बॉडी में हमारी इम्यून सिस्टम को बहुत मजबूत करने का काम करता है. इसके अलावा टोमेटोस, मैंगोस, गुआवा, ग्रीन चिली, ऑल दीज आर द सोर्सेज ऑफ विटामिन सी. लेमन इज ऑल्सो वेरी गुड सोर्स. सो विटामिन सी बेसिकली हमारे लिए प्रोटेक्शन, हमें हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है. विटामिन डी के सोर्सेज क्या है? मिल्क, बटर, एग, फिश, ऑल दीज आर द सोर्सेज ऑफ विटामिन डी. अब विटामिन डी आप जानते हैं कि ये हमें हमारी बॉडी के अंदर नहीं बनता है, इसे हमें बाहर से लेना होता है. दैट मीन्स सनलाइट, अगर हम आप जानते हैं जैसे सनलाइट विटामिन डी का सबसे अच्छा सोर्स है, तो जब सनराइज होता है उस टाइम विटामिन डी हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब होता है या बनता है. दीज आर डिफरेंट सोर्सेज ऑफ डिफरेंट विटामिन्स.
Our body also prepares vitamin D in the presence of sunlight. Nowadays, insufficient exposure to sunlight is causing vitamin D deficiency in many people. तो अगर हम ये habit बना लें अपनी कि sunrise के time पर हम sunshine में हों तो हमारी body के अंदर vitamin D बहुत अच्छे से बनेगा. लेकिन हमारी habit नहीं है कि हम sunrise के time पर सन उसमें अपनी बॉडी को एक्सपोजर दें, तो इस वजह से बहुत से बच्चों में विटामिन डी की कमी होने लगी है. एंड बिकॉज ऑफ दैट सो मेनी प्रॉब्लम्स आर कॉज इन द बॉडी. इसके बारे में हम बाद में अभी आगे चैप्टर में डिस्कस करेंगे. सो फॉर प्रॉपर ग्रोथ ऑफ बॉडी एंड टू मेंटेन गुड हेल्थ सम सोर्सेज ऑफ डिफरेंट मिनरल्स आर ऑल्सो नीडेड. सो मोस्ट ऑफ फूड आइटम्स usually have more than one nutrient. You may have noticed this while recording your observations in table 2.2. However, in a given raw material, one particular nutrient may be present in much larger quantity than in others. For example, rice has more carbohydrates than other nutrients. Thus, we say that rice is a carbohydrate-rich source of food. कहने का मतलब यहाँ पर ये है, ये ज़रूरी नहीं कि जो फूड आइटम हम खा रहे हों उसमें सिर्फ एक ही न्यूट्रिएंट प्रेजेंट हो. ऐसा नहीं है. एक न्यूट्रिएंट में, एक फूड आइटम में एक से ज़्यादा न्यूट्रिएंट प्रेजेंट हो सकते हैं, लेकिन उनमें कुछ न्यूट्रिएंट लार्ज अमाउंट में होते हैं या मेजर क्वांटिटी में होते हैं. तो दैट्स वाई हम ये कह सकते हैं, जैसे राइस की हम बात करते हैं तो राइस में सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है. तो दैट मीन्स राइस इज अ कार्बोहाइड्रेट रिच फूड आइटम. सो वी शुड ईट इट. बिसाइड्स दीज न्यूट्रिएंट्स, हमारी बॉडी को डाइटरी फाइबर्स की भी ज़रूरत होती है एंड वाटर की भी ज़रूरत होती है. तो डाइटरी फाइबर्स को हम दूसरे नाम से जानते हैं, रफेज. रफेज का मतलब, जैसे हम अपने घरों में वेसल्स को या बर्तन को साफ़ करने के लिए किसी स्क्रब का काम यूज़ लाते हैं, उसी तरीके से रफेज का बॉडी में काम होता है हमारे. और ये बॉडी में जाकर क्या करते हैं, हमारे बॉडी में हमारे डाइजेशन के प्रोसेस में बहुत हेल्प करते हैं. और जो हमारी बॉडी का बॉडी में हमारे फूड का जो अनडाइजेस्टेड पार्ट है उसको ये बाहर करने में हेल्प करते हैं. इट मीन्स जो रफेज ये डाइटरी फाइबर्स हैं ये हमारे स्टमक को कॉन्स्टिपेशन से बचाते हैं. एंड द रफेज इज प्रेजेंट इन गुड अमाउंट इन होल ग्रेन्स. जो ग्रेन्स होते हैं जैसे कि अनाज पल्सेस पोटैटोज फ्रेश फ्रूट्स वेजिटेबल्स, ये सभी क्या हैं, दीज आर द मेन सोर्स ऑफ रफेज. ये किसी तरह का न्यूट्रिएंट हमें प्रोवाइड नहीं करते हमारी बॉडी में, लेकिन बहुत एसेंशियल हैं. जैसे कि अभी आपने समझा कि ये हमारी बॉडी में अनडाइजेस्टेड पार्ट को बाहर निकालने में हेल्प करते हैं. सो दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट रोल. सम सोर्सेस ऑफ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ सोर्सेस हमारी बॉडी में, हमें जो मिनरल चाहिए हमारी बॉडी में. मिनरल जैसे कि आयोडीन, आयरन, कैल्शियम, फॉस्फोरस, ऑल दीज आर दी एग्जाम्पल्स ऑफ मिनरल. मिनरल भी हमारी बॉडी में थोड़ी अमाउंट में ज़रूरत होती है, स्मॉल क्वांटिटी में ज़रूरत होती है. ये भी हमें बहुत लार्ज क्वांटिटी में इसकी ज़रूरत नहीं होती है. स्मॉल अमाउंट हमारी बॉडी को हेल्दी बनाने में हेल्प रखता है या हमें डिजीज़ से बचा करके रखता है. क्या है ये आयोडीन के डिफरेंट सोर्सेस, लाइक यू कैन सी हियर जिंजर, फिश, अदर ग्रीन वेजिटेबल्स यू कैन सी हियर. एंड द मेजर सोर्स ऑफ आयोडीन इज सॉल्ट, जो हमें कहाँ से मिलता है, सी वाटर से. सम सोर्सेज ऑफ फॉस्फोरस, फॉस्फोरस का क्या कहाँ से मिलता है हमें, मिल्क, बनाना, ग्रेन्स, राइस, ऑल दीज आर द सोर्सेज ऑफ फॉस्फोरस. आयरन, जितने भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स लाइक एप्पल या लिवर, दीज आर द सोर्सेज ऑफ आयरन. एंड सोर्सेज ऑफ कैल्शियम, जैसे आपको मालूम है आप बहुत ऐड देखते हैं कैल्शियम के लिए. कैल्शियम क्या करता है, हमारे बोन्स के लिए बहुत ज़रूरी है, हमारे टीथ के लिए बहुत ज़रूरी है. सो मिल्क, एग, दीज आर द सोर्सेज ऑफ कैल्शियम.
Now let's know about some other important role of water. Water हमारे लिए क्यों important है? आप सभी जानते हैं water हम क्यों पीते हैं. Water हम पीते हैं क्योंकि हमें प्यास लगती है. लेकिन ये हमारे body के लिए क्या करता है? Water helps our body to absorb nutrients from food. ये हमारी body में nutrients को absorb करने में help करता है. It also helps in throwing out some waste, जो हमारी body में waste बनते हैं, in the form of sweat or passing out urine. So in that way, it helps us to bring out some harmful substances or toxins from our body. And it also helps in our digestion process. जो हमें पानी मिलता है, most of the water का जो sources है, हमें कहाँ से मिलते हैं? जो भी हम liquids पीते हैं, जैसे कि पानी हम पीते ही हैं, इसके अलावा milk, tea और juices, और we add water in most of the cooked food items. जो हम खाने पीने की चीज़ें बनाते हैं उसमें हम water add करते हैं. उन सब के through हमारी body में water जाता है. Water हमारी body के हमारी बॉडी में टेम्परेचर को भी मेंटेन करने का काम करता है. हमारे ब्लड में भी वाटर होता है जो ब्लड को थिक होने से बचाता है. इसके अलावा हमारे जो ब्लड के थ्रू डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी सेल्स में पहुंचती हैं उन सबको ले जाने में भी वाटर का बहुत बड़ा रोल होता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए. तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि डिफरेंट फूड आइटम्स लाइक जो हमारी फूड में होते हैं या हमारे कंपोनेंट्स जो फूड में होते हैं दे आर कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन्स फैट्स विटामिन्स मिनरल्स रफेज एंड वाटर हमारे लिए कितने एसेंशियल या इम्पॉर्टेंट है. एक्टिविटी 3 टेक अ टोमेटो और अ फ्रूट लाइक लेमन कट इन टू स्मॉल पीसेस डू योर हैंड्स गेट वेट वाइल डूइंग सो. ये एक्टिविटी 3 से क्या यहाँ पर शो किया जा रहा है? एक्टिविटी 3 में ये प्रेजेंट किया जा रहा है टू शो दैट वाटर इज़ प्रेजेंट इन वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स. जब भी हम कोई वेजिटेबल कट करते हैं या फ्रूट हम कट करते हैं तो उसमें से क्या निकलता है? पानी जैसा लिक्विड उसमें निकलता है. तो व्हाई इट इज़ सो? बिकॉज वाटर इज़ प्रेजेंट इन दैट. इट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि जितने भी हम वेजिटेबल्स या फ्रूट्स खाते हैं ऑलमोस्ट सभी में पानी होता है. तो दैट्स व्हाई वी शुड कंज्यूम दैट. So that's all children in this part, and we will continue the rest of the part in next video. Till then.